अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज आपके लिए मैं लेकर आया हूँ अनबॉक्स में फ्लोरल 2B डिज़ाइन। नहायत ही खूबसूरत अनबॉक्स आप देख रहे हैं। जी, इसका प्रिंटेड एंड बहुत ही खूबसूरत एम्ब्रॉयडर्ड स्लीव्स का एम्ब्रॉयडर्ड ऑर्गेन्जा पैच, प्रिंटेड, बहुत ही खूबसूरत प्रिंटेड शिफॉन दुपट्टा और डाइट कॉटन ट्राउजर। जैसे कि आपकी डिटेल देते हैं हम आपको। बहुत ही खूबसूरत प्रिंटेड एंड नहायत ही नफीस इसके साथ नेक लाइन पैच दिया गया है व्यूअर। जैसे कि आप देख रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत लाइट ग्रीन और बहुत ही खूबसूरत मल्टी कलर्स का कंट्रास्ट है। ब्लू कलर्स के इसके साथ कढ़ाई का दिया गया है जो इसकी नेक लाइन पर आ रही है। सिल्वर, लाइट सिल्वर सा और ब्लू कलर का बहुत ही खूबसूरत ये नेकलाइन मोटिव है। उसके बाद खूबसूरत इसके साथ फ्लोरल डिज़ाइन में गुलदान और बहुत अच्छे फूल छोटे छोटे मोटिव्स को नेकलाइन में कवर किया गया है। ओवरऑल जो पीस है फ्रंट का वो प्रिंटेड है, बहुत ही खूबसूरत प्रिंट दिया गया है इसके साथ। जैसे कि आप देख रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत फ्लोरल डिज़ाइन और बहुत ही खूबसूरत इसके साथ फ्लोरल प्रिंट किया गया है जो कि इसकी खूबसूरती को मज़ीद खूबसूरत और अच्छा बना रहा है। एम्ब्रॉयडर्ड एंड प्रिंटेड शर्ट फ्रंट। प्रिंटेड शर्ट की बैक है, बहुत ही खूबसूरत सेम कलर कॉम्बिनेशन लाइट ग्रीन एंड मल्टी कलर्स के एक साथ बॉक्सेस मुरब्बा डिज़ाइन इसका नहायत ही बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत ही नफीस, बहुत ही खूबसूरत इसके साथ प्रिंटेड जो छोटे छोटे फ्लावर्स और छोटी छोटी फ्लावर्स की झाड़ियाँ, बहुत खूबसूरत इसको प्रिंट किया गया है जो कि आंखों को भी बहुत अच्छा कलर लग रहा है। नहायत ही नफीस एंड खूबसूरत प्रिंटेड शर्ट बैक। प्रिंटेड स्लीव्स दिए गए हैं इसके साथ, बहुत खूबसूरत कलर कॉम्बिनेशन सेम इसके फ्रंट शर्ट और बैक का साथ इसको मुताबिकत रखी गई है। लाइट ग्रीन, ऑलिव एंड मल्टी कलर के बहुत ही खूबसूरत मिजाज प्रिंटेड स्लीव्स। बहुत ही खूबसूरत और आँखों को बहुत ही अच्छे लगने वाले कलर जिसके साथ इस्तेमाल किए गए हैं। आप प्रिंटेड शिफॉन दुपट्टा देख रहे हैं, नहायत ही नफीस, बहुत ही खूबसूरत सेम कलर कॉम्बिनेशन इसके साथ शर्ट के साथ का मैच किया गया है। बहुत ही खूबसूरत इसके साथ मोटिव्स, प्रिंटेड मोटिव्स हैं ये, और बहुत ही नहायत ही नफीस खूबसूरत ओवरऑल प्रिंटेड शिफॉन दुपट्टा। इस डाइट कॉटन इसके साथ ट्राउज़र दिया गया है, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छा कलर है। इसके साथ डाइट कॉटन ट्राउज़र है। व्यूअर्स इसके साथ ट्राउज़र कर सकते हैं, इसमें आप बेल बॉटम ट्राउज़र बनवा सकते हैं, चॉइस आपकी है। नहायत ही नफीस और बहुत अच्छा कपड़ा है इसके साथ डाइट कॉटन ट्राउज़र। एम्ब्रॉयडर्ड ऑर्गेन्जा पैच है व्यूअर्स, ये इसके ट्राउज़र के साथ लगेगा, इसके साथ पैच आएगा। मेरी इस वीडियो के एंड तक मेरे साथ रहेगा ताकि मैं आपको बता सकूं कि जो पैच है ट्राउज़र के कहाँ पे इसको हम लगाएंगे। बहुत ही खूबसूरत नेवी और आइवरी शेड के इसके कलर्स की खूबसूरत कढ़ाई की गई है जो कि धागे के काम का है। नहायत ही खूबसूरत इसका मोटिव बनाया गया है और ये मोटिव जो है इसके पांचों पे आएंगे। एम्ब्रॉयडर्ड ऑर्गेन्जा पैच
और अभी आप देख रहे थे अनबॉक्स फ्लोरल 2B डिज़ाइन नंबर की, इसकी मैं आपको कुछ डिटेल्स बताने वाला हूँ। और नहायत ही बहुत ही खूबसूरत इसका कलर कॉम्बिनेशन आप देख रहे हैं जो कि प्रिंटेड है, नहायत ही नफीस। इसमें एम्ब्रॉयडर्ड नेकलाइन दिया गया है, इसके साथ इसका छोटे से मोटिफ है जो कि इसके नेकलाइन को मज़ीद खूबसूरत बना रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत इसके साथ प्रिंटेड स्लीव्स दिए गए हैं और नहायत ही नफीस इसके साथ डाइट कॉटन ट्राउज़र दिया गया है। और ये वो पैचेस हैं जो इसके हमने आपको दिखा चुके हैं अनबॉक्स में, जो इसके बॉटम पर आएंगे। और प्रिंटेड शिफॉन दुपट्टा है, बहुत ही खूबसूरत इसके साथ के बिल्कुल सेम डिज़ाइन किया। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को पुश करें ताकि आप मज़ीद लेटेस्ट वीडियो से अपडेट होते रहें। बहुत शुक्रिया।